सुंदरगढ़ पुलिस को गोटे बड़ सफलता मिली। आज आप सीधा सड़क भाव में देखुं जो युव पीढ़ी रही से निशा कि भाव में कफ सिरप की यूज कर गोटे चिंताजनक कारण पलटि सुंदरगढ़ सहर में। किंतु वर्तमान देखा जाउची कि गोटे पर गोटे ये जो निशा द्रव्य उपरे चढ़ाऊ कर सीधा सड़क दृश्य देखुं पाखापाखि 300 रु अधिक जो कफ सिरप रही जो करेक्ट कफ सिरप आसूची वर्तमान जो युवपीढ़ी निशा वर्तमान व्यवहार करुँच से निशार जो करेक्ट बिक्री करा जाउथला कफ सिरप को बिक्री करा जाउथला से आडा ऊपर वर्तमान चढ़ाऊ करा जायछि। ये होछि सुंदरगढ़ टाउन थाना महंतियापड़ार जो दृश्य गोटे घरे ए जड़े युवक आनिकी पाखापाखि गोटे बस्तारू अधिक पाखापाखि 330 पीस रु अधिक ये कफ सिरप रही जहाँ को सुंदरगढ़ टाउन थाना पुलिस स्वतंत्र स्क्वाड वर्तमान ताकू जबत करिसेंती। ये कफ सिरप गुड़िक देखुंत ये से कफ सिरप बोतल रही जहाँ को जार कब्जा वर्तमान युवपीढ़ी पड़ जाइछंती घरे जानीपारे ना कि कहीं जानीपारे ना निशा द्रव्य व्यवहार करुँच पार्टी बास्ना बाहर ना से युवपीढ़ी यही वर्तमान करेक्स को व्यवहार करुँच सीधा सड़क भाव में तापर वर्तमान बैन कफ सिरप को बिक्री करा जाई परिबो नहीं। ये कफ सिरप को बिना प्रेस्क्रिप्शन क्या दि जाई परिबनी किंतु ये बस्ता बस्ता भाव में आप देखुंत ये जो कफ सिरप गुड़ी को वर्तमान व्यवहार करुँच युवपीढ़ी किंतु ये वर्तमान पुलिस सुंदरगढ़ टाउन थाना पुलिस गोटे कड़ा पदक्षेप ग्रहण कर जो युवक रही महंतियापड़ा घर पाखापाखि 300 रु अधिक बोतल कफ सिरप वर्तमान जबत कहुच्छी राउरकेला और राजगामपुर एभली भाव में विभिन्न समय युवक मैंने आसिक कफ सिरप को किणिकी आनी था लोकाल मार्केट रे बिक्री करते आप देखुं जो कफ सिरप रही ये पाखापाखि 198 रुपीज रही 198 टंकार ये कफ सिरप रही किंतु या बाहर मार्केट रे से माने 300 रु अधिक टंकार बिक्री करते एभली भाव में ये जो निशा कारबार चली थाए सुंदरगढ़ अंचल रे राजगामपुर अंचल रे एवं राउरकेला अंचल यार चेर बहुत लंबा रही किंतु आज गोटे बड़ धरणर ये रेड करा जायछि जहाँ आप वर्तमान देखुंत ये से युवक रही जी राजगामपुर रू जाइकी ये भली द्रव्य निशा द्रव्य किणिकी आनी सीधा सड़क ये लोकल मार्केट रे बिक्री करते कौटू किणिकी आनी तुम आज्ञा राजगामपुर मु किणिकी आनी माने सेटा माने दूसरा लोक आनी से पेटीटा यहाँ बस्तार से 2 पेटी आने आज्ञा यहाँ से आम दरलीपाली रे दिया था माने मु निजे बिक्री करेनी से माने बिक्री करती होलसेलर आज्ञा मु 160 165 रे मु आना किनी आ मु 10-15 टका मो मार्जिन रखिकी मु सियाड़े दे दिए। एटा केमिति निशा केमिति हुए एटा पीले आज्ञा यहाँ से बियर भलिया झिमझिम जमती लगे बियर गोटे पीदेले जमती झिमझिम लगे जनता घंटा के 2 घंटा जमती झिमझिम लगेगा सेमती प्रकार बाकी जहाँ को जदि रचि जाइए सार ताहले सेटा माने ताकू से 4टा-5टा भी देदेव बोले ताकू माने निशा माने जना पड़िबन हाँ सेमती जिनिसटा आज्ञा केते डिमांड केते रही है मार्केट रे यार एबे आम सुंदरगढ़ रे यार रेटटा 250 टंका 270 टंका रेट रही आउ से संबलपुर पाखरे पले गले सियाड़े 350 रही जाऊे सियाड़े से पाखरे बाकी से मझे झारसुड़ा संबलपुर भी माल दियो ना मु आगे दउथले आज्ञा 6-7 वर्ष पहला हे गेला कोटी दउथला आगे संबलपुर दउथली मु बुर्ला फुल्ला रे दउथली संबलपुर दउथली आउ तापरे आम जहांगीर सार आउठापाली थाना रे तापने मते कहले कि मते केस उठे देबू कहीकि मु कहले ठीक अच्छे तो निहाती भाव में युवक केवल सुंदरगढ़ अंचल नुहति पूर्व सारा पश्चिम ओडिशा को ये भाव में ये जो कफ सिरप रही सप्लाय करुले और जहाँ वर्तमान सुंदरगढ़ पुलिस कब्जा से पड़ी पाखापाखि 300 रु अधिक बोतल कफ सिरप ये जबत कराई आप सीधा सड़क भाव में शुणुले कि भाव में ये कफ सिरप बेपार चली कि भाव में सुंदरगढ़ रु राउरकेला राजगामपुर कफ सिरप आसूची पूरा पश्चिम ओडिशा को सप्लाय करा जाउची गोटे बड़ रेकेट वर्तमान धरा पड़ी जहाँ को कि सारा पश्चिम ओडिशा से वर्तमान सप्लाय करुले पुलिस आज सीधा सड़क भाव में आसिकी ये जबत करिछि कफ सिरप एवं गिरफ वर्तमान करा एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट रही सहित पुलिस स्वतंत्र टीम रही तो निहाती भाव में गोटे बड़ रेकेट जहाँकि सारा पश्चिम ओडिशा को सप्लाय होता सुंदरगढ़ महंतियापड़ारू कफ सिरप सुंदरगढ़ देवाशीष कवि कनेक्ट न्यूज।